हे गाइस, तो मेरा जो सिस्टम था, कंप्यूटर था, वो काफ़ी दिनों से उसको रीसेट करवाना था मेरे को, क्योंकि काफ़ी स्लो हो गया था। तो मैंने शॉप पे गया, शॉप पे जाने के बाद वहाँ पे मेरे को शॉप वाले ने बोला एसएसडी लगवाना। तो ये एसएसडी मैंने लगवाया, ठीक है। लगवाने के बाद शॉप वाले ने बोला कि अच्छा काम करेगा, तो मैंने उसको बाई करके लगवा लिया, ठीक है। तो देखिए इंस्टॉल हो गया है, और इंस्टॉल होने के बाद देखिए कि कितना फास्ट तरीके से ये इंस्टॉल हो गया। देखिए अब ये बिल्कुल मतलब जस्ट इतना फास्ट हुआ कि मैं उसको एक्सप्लेन नहीं करता हूँ। तो आपका भी सिस्टम स्लो है तो आप एसएसडी ज़रूर लगवा लें। थैंक यू।